मुझे आईडी आ गई। मालिक मालिक आईडी वापस आ गई। हाँ रात के 12:30 बजे आ गई थी अपनी आईडी वापस। हाँ तो मालिक मुझ में भी अब 20-25 स्टार जल्दी से लगवा दो। मैं उस साले बोल लो यार कुछ की औकात दिखा दूं। अरे भैया तुम 4 टायर में तो लोड नहीं लेते, 20-25 टायर में तो फिर मुझे एक खींचने आना पड़ेगा। और भैया तुमने बोल लो यार की रील देखी है? हाँ देखिए, अगर मैं उसके पास होता तो साले को वहीं तोड़ देता। ये क्या बक रहे हो मादरचोद? अरे भैया बोल लो यार, मैं 10 टायर डालने के बाद उसका अलग ही सिस्टम चल रहा है। सुल्तान तेरे गदड़ी से पूछ, वो मुझसे टोजन करेगा। अरे भैया तुम बोल लो यार टोजन करोगे? हाँ कर लूंगा, डरता थोड़ी हूँ। अरे भैया उसमें 10 टायर डालने के बाद इतनी पावर आ गई है, एमपी से लेकर हरियाणा तक लेन लग जाएगी उसे हराने के लिए। और भाई लोग फुल वीडियो के लिए रिलेटेड वीडियो